यहाँ ड्रैगन को मारने की ट्रेनिंग चल रही है जिसमें इंसानी बच्चे शामिल हैं। लेकिन जैसे ही ड्रैगन आता है हिकअप ड्रैगन को भ्रमित कर देता है। वो अपनी तलवार और ढाल फेंक देता है। वो शांत रहता है। सभी लोग हिकअप को पीछे हट जाने को कहते हैं, लेकिन इससे ड्रैगन भी उसे नहीं मारता। लेकिन उसके पिता अपने बेटे को वहाँ से निकालने के लिए गुस्से में लोहे पर अपने हथौड़े से मारते हैं, जिससे आग वाला ड्रैगन डर जाता है और हिकअप पर अंधाधुन हमला करता है, जिससे एस्ट्रेड उसे बचाने की कोशिश करती है। लेकिन इस जाल में वो भी फंस जाती है। लेकिन जल्द ही वहाँ टूथलेस नाम का नाइट फ्यूरी ड्रैगन आता है और हिकअप को बचा लेता है। लेकिन अपने बच्चे को बचाने हिकअप के पिता भी आ जाते हैं, जिससे नाइट फ्यूरी ड्रैगन उन्हें दबोच कर मारने वाला होता है। लेकिन हिकअप उसे रोक देता है, जिससे नाइट फ्यूरी ड्रैगन पकड़ा जाता है। नेक्स्ट पार्ट के लिए लाइक करें, हम समझ जाएंगे।